खाना इज़ अच्छा है, पॉक मिल जाता है यहाँ पर, सो अच्छा है, खाना इज़ गुड। असम का चाय? ओके, चाय अभी तक नहीं पिया अच्छी तरह। असम का चाय नहीं पिया? नहीं पिया, किसी ने असामी टी जो ट्रेडिशनल वाली है, nobody has offered me yet, but maybe you can offer me after this. Sure sir. आको आहिम लोग पाम। आको आहिम लोग पाम, सही बोला मैंने? हाँ। एक्सप्रेशन के साथ बोलता हूँ, आको आहिम लोग पाम। निश्चय लोग पाम। मैं शूटिंग के पहले मैं बचपन में शिलोंग में रहा हूँ, माय फादर वाज पोस्टेड देयर। मैं इतना जीगड़की অভিনেত্রী কাষত বহিছোঁ, তেওঁ বলিউড আৰু দক্ষিণ ভাৰতৰ এগৰাকী জনপ্ৰিয় অভিনেত্ৰী মিষ্টি চক্ৰৱৰ্তী। তেখেতে খুব ধুনীয়া ধুনীয়া কাম কৰিছে আৰু সকলোৱে চিনি পায়, আৰু মই সাহস কৰিছোঁ তেওঁক দুটামান প্ৰশ্ন সুধিবলৈ। নমস্কাৰ, মই নম্ৰতা প্ৰিয়ম, আৰু আজি বাৰ্তালাপ শ্ৰেণীকোঠা বুলি নকওঁ, কাৰণ বাৰ্তালাপ শ্ৰেণীকোঠাত মই নাই, মই আছোঁ গুৱাহাটীৰ নন্দন হোটেলত দেখিবলৈ পাইছে, আৰু এটা বিশেষ কাৰণত আজি আহিছোঁ। আৰু আজি কাক লগ পাম আচলতে মই নিজেই খুব এক্সাইটেড, কাৰণ মই বলিউডৰ জনপ্ৰিয় অভিনেতা অভিনেত্ৰীক আজি লগ পাবলৈ গৈ আছোঁ। এখন বোলছবি আহিছে অসমৰ চিত্ৰগৃহলৈ, আৰু লগতে এখন কেৱল অসমতেই নহয় সমগ্ৰ বিশ্বৰ বিভিন্ন ঠাইত এখন মুক্তি দিয়া হ'ব, শ্বেড' এছাচিনছ, যি অসমৰ তেজেত হোৱা এক ইতিহাস গুপ্ত হত্যাক লৈ গোটেই ছবিখন নিৰ্মাণ কৰা হৈছে। এই ছবিখনৰ কৰ্মকৰ্তা, তেওঁলোকৰ প্ৰডিউচাৰ, ডিৰেক্টৰ, অভিনেতা অভিনেত্ৰী, কলা কৌশলীক আজি আমি লগ পাবলৈ আহিছোঁ, আৰু খুব সৌভাগ্য যে এই চিনেমাখনৰ মিডিয়া পাৰ্টনাৰ হিচাপে আছে আপোনালোকৰ মৰমৰ বাৰ্তালাপ, আৰু বাৰ্তালাপে সেইখিনি সুবিধা লাভ কৰিছে, আপোনালোকে মৰম দিছে বাৰ্তালাপত, তাৰ বাবে অশেষ ধন্যবাদ। গতিকে আজি আমি তেওঁলোকৰ লগত কথা পাতোঁ, তেওঁলোকেনো অসমখন কেনেকুৱা পাইছে, অসমত শ্বুটিং কৰি কেনেকুৱা লাগিলে, আৰু এই চিনেমাখন এনেকৈ গোটেই পৃথিৱীত, গোটেই বিশ্বই এই অসমৰ ইতিহাস দেখা পাব, কেনে তেওঁলোকৰ অনুভৱ আৰু কি আশা আছে তেওঁলোকৰ, তেওঁলোকৰ পৰাই আমি জানিবলৈ চেষ্টা কৰোঁ কি ভাবিছে তেওঁলোকে, আৰু আপোনালোকক দেখুৱাই যাম তেওঁলোকৰ কথাবোৰ। প্ৰাণ খুলি প্ৰাণৰে কথা পাতো আজি, নতুনৰ শোভাযাত্ৰাক বাৰ্তালাপে দি, ভাৱৰ আদান প্ৰদান জ্ঞানৰ অকমান, ভাৱৰ আদান প্ৰদান জ্ঞানৰ অকমান, বাৰ্তালাপ কৰোঁ আজি, বাৰ্তালাপ দেৱহি। এইবাৰ মই আহিব বিচাৰিছোঁ এজন বলিউড অভিনেতাৰ ওচৰলৈ, তেখেত অনুৰাগ সিনহা, আৰু বহুত কেইখন বলিউডৰ চিনেমাত তেওঁ অভিনয় কৰিছে, খুব ভাল ভাল কাম কৰি আছে, আজি মোৰ সৌভাগ্য হৈছে মই তেওঁক কাষত লৈ কিবা এটা সুধিব পাৰিছোঁ, আৰু সেইখিনি মোৰ সৌভাগ্য আচলতে। পেলে তো সাও, ৱেলকাম টু আসাম। থেংক ইউ ভেৰি মাচ, থেংক ইউ ভেৰি মাচ, আই এম ভেৰি ভেৰি হেপি টু বি হিয়াৰ, উই আর অলসো হেপি টু হ্যাভ ইউ হিয়াৰ। থ্যাংক ইউ। এন্ড সো ইয়ে জো স্টোরি হে শ্যাডো অ্যাসাসিনস কা, আপনি এক বহুত अहम किरदार निभाया है इसमें, और ये ज़िंदगी को आपने जिया है, जो मतलब से 20 साल पहले जो हुआ था आपने जिया है, कैसे रिलेट कर पाए हैं इस कहानी से आप? मैं अंदर से बहुत ही, आई एम वेरी मूव्ड बाय दिस स्टोरी एंड द वेरी फैक्ट दैट यू नो सो मेनी फैमिलीज लॉस देयर लाइव्स एंड दैट नॉट दैट एवरीबडी नोज अबाउट इट is one of the prime reasons for me that I wanted to be a part of it as an actor, and I would just call it as one last appeal or one last cry on behalf of those families, so that this story is known to the country and to the world, right? So mujhe as an actor it is my honor and it is my privilege to be a part of this place and a part of those families, and main ye kahunga ki main chahe shayad jitni bhi koshish kar lu I cannot completely be able to express that real pain, but as much as I have tried, as much as I can, I have tried to be as honest to the part and as honest to the story to present it, and I hope that you all like it. Yes sir, sure. एंड सर, इस शूटिंग के पहले आप असम कभी आए थे? मैं शूटिंग के पहले मैं बचपन में शिलोंग में रहा हूँ, माय फादर वाज पोस्टेड देयर एंड आई यूज्ड टू क्रॉस व्हाइल गोइंग टू दिल्ली और टू पटना, बट यस, माँ कामाख्या, आई हैव बचपन से ही आया हूँ यहाँ पे, तो आई ऑल्सो फील दैट शी इज़ द वन हु हैज़ यू नो गॉट मी बैक हियर, सो इट इज़ हर
grace and blessings that you know this is happening and I'm a part of it. Yes sir. And Assam to iske tea ke liye famous hai, culture ke liye famous hai and मतलब नेचर के लिए फेमस है. तो जब आपने ऐसा एक कहानी सुना था, मतलब आप विश्वास कर पाए थे कि असम में ऐसा भी कुछ हो सकता है? नहीं कर पाया था. और इस बात से मुझे वो भी एक तरीके का आई वॉज एम्बेरस्ड ऑल्सो दैट आई डोंट नो अबाउट इट. बट नीलांजन रीता दत्ता आवर डायरेक्टर ही सेड दैट दिस कंट्री डज नॉट नो अबाउट द स्टोरी एंड ओनली सर्टन नॉट इवन फुल्ली इन असम एवरीबडी नोज बिकॉज इट इज इट नेवर केम आउट. And investigations were happening and in 2018 Justice Kane Saikia's report, so that was turned invalid and the everything stopped after that. So he said that this story is supposed to be told and at least people should know about it because there are so many lives that had gone. And sometimes it happens that you know, so there is so much of visual bombardment to the people. There is so much of social media, there is so much of visual things which you are watching that our attention span has gone about 5 seconds, 10 seconds. So there is the kind of cinema that we are having. This is a very important film of our time. It will just make a little more sense, a little more calming you down and just give it a thought and probably you know inspire you to relate to each other as human beings and love each other and inspire hope and peace. Yes sir. And it's a very sensitive story. Aru matlab pure duniya mein bahut sare deshon mein aur bahut sare shaharon mein is story ko dikhaya jayega. To matlab kaise hope se isko lekar ki log kaise lenge? I think they are going to the message of the film is very clear that violence will never be fruitful. So people are going to receive it well. That is what I am really praying for also. People are also waiting, will also become aware of what had happened. So I think it is going to bring a lot of togetherness and a lot of compassion for each other, compassion for each other in terms of empathy, that you know you relate to the pain and the sufferings of everyone. And that is how I see the film coming. Best wishes for the film. And so Assamese actors ke saath, Assamese people ke saath aise shooting ke dauran aur aise kaam karke kaisa laga? Bahut acha laga. Matlab ki yahan ke log, yahan ki film industry jo hai, aur aam taur par log bahut hi saral, simple, very very clear. And culturally I find this place to be very warm and I have really felt that love. And I really, really like it, and it's very close to my heart. And I pray for everyone here, pray for Assam, pray for this country, and let goodness come. Yes, sir. And best wishes and all the best. And आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा. Thank you. Pleasure to meet you, sir. Thank you so much. এইবাৰ আমি আহিছোঁ শ্বেডো এছাচিন চিনেমাখনৰ প্ৰডিউচাৰৰ ওচৰলৈ. তেখেতে বহুত বেলেগ বেলেগ চিনেমা কৰিছে, তেওঁ প্ৰডিউচ কৰিছে, আৰু প্ৰথমবাৰলৈ এখন অসমীয়া, আচলতে অসমীয়া এটা কাহিনীক লৈ এখন চিনেমা তেওঁ কৰিছে. আৰু ইমান এটা চেনচিটিভ বিষয় যে গুপ্ত হত্যা, আৰু গুপ্ত হত্যাটোৰ বিষয়ে তেওঁ যেতিয়া গম পাইছিলে, আমিতো সেই সময়ত জন্ম হৈছিলোঁহে, মাত্ৰ আমিয়ে ইমান নাজানো. তো অসমৰ বাহিৰৰ মানুহ এজনে যেতিয়া কাহিনীটো গম পাইছিলে, তেওঁ সেই কাহিনীটোক লৈ চিনেমাখন প্ৰডিউচ কৰিবলৈ কিয় আগবাঢ়ি আহিলে আমি তাৰ পৰা অকণমান জানিব বিচাৰিম. চব পেহলে তো ৱেলকাম এণ্ড ৱেলকাম টু আসাম অলছো. এণ্ড আপক পেহলে তো মই পুছোঁ কি আসাম কেছা লাগতা হে? ভেরি নাইস, ভেরি গুড. দিস ইজ মাই সেকেন্ড ভিজিট. আসাম পিপল আর বিউটিফুল, সিটি ইজ ইন্টারেস্টিং, মন্দির ইজ আ ভেরি ভেরি হোলি, ভেরি ভেরি নাইস. আই বিন দেয়ার ইয়েস্টারডে, আই হ্যাড আ ভেরি গুড টাইম. খানা ইজ আচ্ছা হে, পক মিল জাতা হে ইয়াহ পর, সো আচ্ছা হে, খানা ইজ গুড. আসাম কা চায়? ओके, चाय अभी तक नहीं पिया अच्छी तरह. असम का चाय नहीं पिया? नहीं पिया. कैसे नहीं, असामीज टी जो ट्रेडिशनल वाली है, नोबडी हैज ऑफर्ड मी येट, बट मे बी यू कैन ऑफर मी आफ्टर दिस. श्योर सर. असम आए हैं तो चाय नहीं पिए कि जाएंगे तो मतलब पूरा नहीं होगा. इंसल्ट होगा. आई एग्री सर. तो मैं फिल्म के बारे में पूछना चाहूँगी क्योंकि असम का एक बहुत सेंसिटिव टॉपिक है. जो ऐसे गुप्त हत्या हुए थे तब तो हम सिर्फ पैदा ही हुए थे, हमको इतना भी नहीं पता, और कोई खुलकर नहीं बताता है इतना सारा हमको. तो आपको जब ये स्टोरी पता चली तो असम के बारे में आपका थॉट्स कैसा था?
I mean, when Nilanjan, the director, when he shared the script, the story, it's very sad. You know, I felt, are you sure aisa kuch hua tha? Because I didn't know about it. मेरे दोस्तों को नहीं मालूम है, कुछ इंडियन लोग को जो भी हमने पूछा उन लोग को भी नहीं मालूम था ऐसा कुछ हुआ. इट इज़ एन अनहर्ड ट्रूथ दैट देयर हैज अकर्ड इन इंडिया इन असम विच इज़ फॉरगॉटन. सो व्हेन आई वांटेड टू स्टेप इनटू द फिल्म इंडस्ट्री, व्हेन राहुल कपूर सैट विद मी एंड ही केम अप विद दिस ब्यूटिफुल आइडिया ऑफ डूइंग अ स्क्रिप्ट ऑन असम एंड डायरेक्टर हैड द ब्यूटिफुल स्क्रिप्ट, ही हैड द कास्ट रेडी एंड एवरीथिंग एंड आई सेड लेट्स डू इट, दिस स्टोरी शुड बी हर्ड. It's not only about the commercial side of it, but the story should be heard as what happened in Assam. You know, I mean, you don't know, even I don't know. It should be heard. एंड सिंगापुर में भी आप लोग ये फिल्म दिखाएंगे और मुझे पता चला है कि पूरे दुनिया में आप लोग इसे दिखाने का कोशिश कर रहे हैं. आई थिंक ये सिंगापुर में ये इज़ अ मस्ट, वो हम वहाँ से आए हैं. सो डेफिनेटली सिंगापुर जो गवर्नमेंट एजेंसीज है, जो टूरिस्ट प्रमोशन बोर्ड है, डेफिनेटली इवन द इंडियन एम्बेसी, आई थिंक दे विल गेट इन्वॉल्व टू शो क्या हुआ असम में, यू नो, एंड हाउ डिड असम गॉट ओवर इट, बी विक्टोरियस ओवर द इंसिडेंट्स. वी डेफिनेटली वांट टू शो दिस फिल्म नॉट ओनली फॉर कमर्शियल साइड ऑफ इट बट टू टेल पीपल क्या हुआ फिर से असम में. सो आई होप मलेशिया पिक्स इट अप, थाईलैंड पिक्स इट अप, एशिया पिक्स इट अप, अमेरिका पिक्स इट अप. आई थिंक असम शुड बी हर्ड everywhere around the globe. सर मैं आपको ऐसा पूछना चाहूँगी क्योंकि हमको तो पता है कि ये हो गया, ये पास्ट में हो गया था, अभी ये सब नहीं होता है, पर अगर ये पूरे दुनिया में दिखाया जाएगा तो क्या आपको लगता है कि थोड़ा असम के बारे में लोगों के मन में थोड़ा बुरा ऐसा कुछ आएगा? दिस इज नॉट रॉन्ग इन असम. आई थिंक पीपल विल हैव अ सॉफ्ट टच, सॉफ्ट स्पॉट फॉर असम. जिस लोग इंडिया में आते हैं ना, जो दिल्ली जाने वाले, जो आगरा जाने वाले, जो बॉम्बे जाने वाले, गोवा जाने वाले, अभी असम में आएगा, असम को देखेगा. Because we have also selected very beautiful scenes of Assam to shoot this movie, and it's shot beautifully. I've seen the. Have you seen the movie? अभी तक तो नहीं देखा है क्योंकि मतलब देखा है? ट्रेलर तो देखा है. ट्रेलर कैसा लगा? ट्रेलर बहुत अच्छा था. साउंड इफेक्ट्स कैसा लगा? अच्छा लगा. और जो हमने इंट्रोड्यूस किया उसको, केपी संधू को कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा. उनके साथ हमने बात भी किया है, अभी अच्छा लगा. वेरी गुड, वेरी गुड. वो तो स्टार है अभी, उसने प्लेटफॉर्म को रेस कर दिया है यहाँ पर. सो यू नो वी हैड अ ब्यूटीफुल टाइम इन असम. असम इज अ ब्यूटीफुल प्लेस, द स्टोरी शुड बी हर्ड. That's all I'm saying. Yes, Assam, फिर से आएगा, अच्छा लगेगा. आएगा अगर चाय तो मिलेगा तो आए तो आए. चाय तो मिलेगा. हम हमने भी क्या करना चाहते हैं असम से ना, कुछ टैलेंट हम ढूंढ रहे हैं जो आई कैन ब्रिंग टू सिंगापुर. हम हमारे पास एक ब्रांड है रॉकिंग रिक्शा. मैं इतना जीगड़की অভিনেত্রী কাষত বহিছোঁ. তেওঁ বলিউড আৰু দক্ষিণ ভাৰতৰ এগৰাকী জনপ্ৰিয় অভিনেত্ৰী মিষ্টি চক্ৰৱৰ্তী. তেখেতে খুব ধুনীয়া ধুনীয়া কাম কৰিছে আৰু সকলোৱে চিনি পায়, আৰু মই সাহস কৰিছোঁ তেওঁক দুটামান প্ৰশ্ন সুধিবলৈ. মেম, ফাৰ্ষ্ট অফ অল ৱেলকাম টু আসাম. থেংক ইউ, থেংক ইউ. আই লাভ আসাম. থেংক ইউ ছ' মাছ. এণ্ড আপোনাৰ দুসৰি বাৰ আহে আসাম মে? জি জি, দুসৰি বাৰ আহে. একচুৱেলি ইয়ে ফিল্ম হমনে পুৰা আসাম মে শ্বুট কিয়া থা, उसके बाद अभी आए हैं प्रमोशंस के लिए. कैसा लगता है असम? बहुत अच्छा लगता है. देखिए, मैं तो वेस्ट बंगाल से हूँ तो असम मेरे लिए काफ़ी फमिलियर लगता है. बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है बंगाल और यहाँ का, लैंग्वेज भी काफ़ी सेम है तो मैं काफ़ी हद तक समझ लेती हूँ. असम समझ लेते हैं आप? समझ लेती हूँ, बोल नहीं सकती. ओके ओके जी. मैम, ये जो टॉपिक है जो असम का, एक मतलब बहुत सेंसिटिव एक टॉपिक है और उसके बारे में खुल के कुछ बताया नहीं भी जाता है. हम तो तब पैदा ही हुए थे. क्योंकि अभी मैम आपको जब ये ऑफर हुआ था तो आपको ये कहानी सुनकर असम के बारे में क्या थॉट्स आया था? देखिए, थोड़ा बहुत मैंने सुना था बचपन में क्योंकि मेरे कुछ रिलेटिव्स असम में रहते थे, यू नो, तो थोड़ा बहुत मैंने, यू नो, अबाउट जो भी यहाँ का पॉलिटिकल सिचुएशन था उस दौरान, उसके बारे में नॉलेज थी बट बहुत ही लिमिटेड. ओके, तो जब निलंजन दा जो हमारे डायरेक्टर है वो, यू नो, उनसे मेरी बातचीत हुई इनिशियली और उन्होंने मुझे बताया कि ऐसा ऐसा हुआ है, यू नो, आम लोगों पे क्या घुस रहा है. हमको पता था कि मोटा मोटा सिचुएशन क्या है लेकिन आम लोगों पे क्या घुस रहा है. हर दिन उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इतने प्रॉब्लम्स थे, इतना स्ट्रगल्स था, इतना पेन था, इतने लोगों की जाने गई, इतने लोगों ने अपने फैमिली मेम्बर्स को गवा दिए. तो ये सब चीज़ें जो है, जब मुझे पता चला, आई थिंक दिस एंटायर थिंग टच्ड माई हार्ट डीपली. एंड मुझे ऐसा लगा कि ये जो कहानी है वो लोगों तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है. यू नो,
आम लोगों को, स्पेशली इंडिया के लोगों को उतना नहीं पता है इसके बारे में. जैसे यू नो, कुछ दिन पहले तक कश्मीर का सिचुएशन हमें पता है, लेकिन कश्मीरी पंडित्स पे क्या गुजरा है वो हमको हाल ही में सिनेमा के जरिए, फिल्म के ज़रिए पता चला है. तो ये भी एक वैसी एक स्टोरी है जहाँ पे आम जनता पे क्या गुजरी है वो लोगों को नहीं पता है. हमारी एक छोटी सी कोशिश है कि हम ये जो पूरा अध्याय है वो लोगों तक पहुँचा पाए. और जिन लोगों ने इस दौरान सफ़र किया था या अपने फैमिली में से किसी को गंवाया था, जिन्होंने अपनी जान गंवाई, उनको थोड़ा सा यू नो कहीं ना कहीं थोड़ी सी शांति मिले, यू नो. और मैम, सुनने में तो कहानी बहुत मतलब टच कर जाती है, फिर आपने तो ये जिया है, ये शूटिंग के दौरान और ये फिल्म के दौरान आपने ये इस ज़िंदगी को जिया है, कैसे रिलेट किया आपने? देखिए, जब हम कोई किरदार करते हैं ना, तब हम नहीं रहते हैं, वी बिकम द कैरेक्टर. तो मुझे ऐसा लगता है कि इस फिल्म के दौरान जब हम ये शूट कर रहे थे ना, हम ना एक्चुअली उस एरा में चले गए थे, यू नो. तो वो मुश्किलें, वो दर्द, वो हमने भी महसूस की. तो जब आप फिल्म देखोगे तो आपको वो समझ में आएगा. मेरे जो कोस्टार है अनुराग सिन्हा, जिन्होंने निर्भय कलिता का कैरेक्टर प्ले किया है, उन्होंने भी बहुत शिद्दत से निभाया है इस यू नो कैरेक्टर को. तो मुझे ऐसा लगता है कि हम मिष्टी और अनुराग नहीं थे उस दौरान, निर्भय और निर्मली बन गए थे. तो वैसे ही अगर फ्यूचर में कभी ऐसा हुआ कि आपको एक असमीज फिल्म करने का ऑफर आया, तो आप करना चाहेंगी? बिल्कुल करना चाहेंगे. देखिए, ये लैंग्वेज क्या है, इट्स जस्ट अ मीडियम ऑफ एक्सप्रेशन, राइट? भले वो इंग्लिश हो, हिंदी हो, बंगाली हो, हर कोई भी भाषा इसके लिए होता है कि हम अपनी बात जो है औरों तक पहुंचा पाए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, राइट? तो ऐसे भाषा में मैं डिफ्रेंशिएट तो नहीं करती हूँ, लेकिन मुझे वो फिल्म और वो सब्जेक्ट पसंद आना चाहिए. एंड बेस्ट विशेस मैम. असम का चाय पिया है आपने? असामीज टी तो हम लोग मंगवाते ही है, हमेशा ही पीते हैं. मैं सबको पूछ रही हूँ क्योंकि असम तो टी के लिए फेमस है ना. जी जी जी, हमारे घर पे भी हमेशा होता है असामीज टी, तो हम तो पीते ही रहे. बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके. थैंक यू सो मच मैम. हिंदी इतना अच्छा नहीं है क्योंकि हम असमीज बोलते हैं यहाँ पे. लेकिन अगली बार जब आऊँगा, आई प्रॉमिस यू, मैं थोड़ी सी असमीज सीख के आऊँगा, डेफिनेटली. अभी आपको थोड़ा सा समझ में आता है क्या असमीज? नमस्कार आता है, बस इतना आता है. आप अगर सिखाएंगी तो मैं धीरे धीरे सीख जाऊँगा. सर, आप पहली बार बॉलीवुड का फिल्म कर रहे हैं, सिंगापुर में आप तो बहुत काम किए होंगे आपने, और बहुत अच्छे एंकर भी है. थैंक यू. तो हम लोग सीख रहे हैं, बच्चे हैं हम लोग. तो यू आर डूइंग वेरी वेल, थैंक यू सो मच. तो असम का एक ऐसा स्टोरी, बहुत सेंसिटिव एक मैटर है, तो पहली ही फिल्म में ऐसा एक स्टोरी करना, कैसा फील था? असम के बारे में कुछ बुरा आया था सर? नहीं, असम के बारे में मैंने तो एक्चुअली जब भी असम के बारे में मैंने कुछ भी सुना या पढ़ा या मेरे दोस्त लोग ने कुछ बोला, सबने अच्छा ही बोला. इतना अच्छा बोला कि यार कोई सोच भी नहीं सकता था कि ऐसा भी असम के साथ हुआ था. मुझे नहीं पता था, अगर मुझे ये स्क्रिप्ट ऑफर नहीं होती, ये कहानी ऑफर नहीं होती, तो मुझे कभी भी पता नहीं चलता कि इतनी खूबसूरत जगह जहाँ पे आप जैसे कितने खूबसूरत लोग हैं, उनके साथ भी ऐसी दर्दनाक हादसा हुई. तो व्हेन आई फाउंड आउट, सुन के पहले तो मुझे बहुत हैरानी हुई, और फिर जब रोल ऑफर हुआ तो मैंने कह दिया, सर अगर आपको लगता है कि मैं रोल कर सकता हूँ तो मुझे तो ये कहानी करनी है, मुझे सबको ये कहानी बतानी है. सो या इट्स लाइक व्हाट दे से इन इंग्लिश नाउ, व्हेनेवर देयर इज गुड देयर इज आल्सो बैड. सो असम इज़ वेरी ब्यूटीफुल, अनफॉर्चुनेटली दे हैड टू गो थ्रू दिस सर्कमस्टेंसेस जो दुनिया जानती नहीं है. सो ये तो हमारा कर्तव्य था कि हम ये कहानी पूरी इंडिया को और पूरी दुनिया को दिखाएँ, और हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि असम का ये टॉपिक अभी तक असमीज फिल्म में नहीं बना है. अच्छा. हाँ, तो मतलब एक बॉलीवुड में ऐसा एक फिल्म और असम को ऐसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं आप लोग. बिल्कुल. यू नो, अभी मैं थोड़ी सी ऑनेस्टली से बात करना चाहता हूँ. यू नो, व्हेन यू स्पीक टू लोग जो बाहर देश हैं, यूरोप, अमेरिका, कहीं भी, इंडिया के बारे में आप पूछते हो, क्या क्या जानते हैं इंडिया के बारे में? बॉलीवुड, ताजमहल, शाहरुख खान, दिल्ली, मुंबई. बहुत कम लोग हैं जो असम के बारे में बोलते हैं. लेकिन असम का टी तो फेमस है. असम का टी तो बहुत फेमस है, और मैंने भी पिया है, बहुत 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 रिफ्रेशिंग है. जब शूटिंग कर रहे थे तो
शाम का टी के साथ ही कभी कल रात रात भर मुझे ये याद है कि एकदम 3 बजे हम ब्रह्मपुत्र रिवर के बैंक्स में शूटिंग कर रहे थे। और मुझे बताइए ना, शूटिंग तो आसाम में ही किया था जी, हमें तो पता नहीं चला इतना। अच्छा बहुत सीक्रेट भी किया है। हाँ हाँ, तो अभी मतलब आसाम में पहली बार आए थे आप जब शूटिंग करने आए थे? नहीं, एक्चुअली मैं पहले भी आया था शो होस्ट करने के लिए। ओके। लेकिन वो एक रात की बात ही, मैं आया और अगले सुबह निकल गया, तो आसाम तो मैंने देखा ही नहीं। तो एटलीस्ट जब हम पिछले साल आए थे शूटिंग करने के लिए, तो यू नो उस हिसाब से मैंने आसाम भी बहुत बहुत गहरा देखा और मुझे बहुत पसंद आया। आई लव ब्रह्मपुत्र रिवर, सच ए ब्यूटीफुल प्लेस। वहाँ पर शूटिंग की थी 3 बजे, इतने ठंड में आसामीज टी ही हमारा सहारा था उसको पी पी के फ्रेश रहे, गर्म रहे, और बहुत अच्छी शूटिंग रही। तो सिंगापुर से तो बहुत डिफरेंट है। अरे बहुत डिफरेंट है, और इसलिए मुझे इतना अच्छा लगा। आई लाइक टू सोक अप कल्चर। आसामीज कल्चर इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग, इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग, इज़ वेरी स्वीट एट द सेम टाइम। सो या बहुत डिफरेंट है, और लेकिन मुझे तो बहुत मज़ा आया, रियली रियली। और सब लोगों ने मुझे बाहें फैला के मेरा स्वागत किया, तो आई एम वेरी थैंकफुल टू द पीपल ऑफ आसाम। थैंक यू फॉर बीइंग सो स्वीट। थैंक यू सो मच सर, फिर से आइएगा आसाम में। हम ज़रूर आएंगे, और मे बी जाते जाते वक्त अगर किसी को बाय बोलना है या बोलना है कि मैं फिर आऊँगा, आसामीज में कैसा बोलते हैं? आको आहिम लॉक पाम। आको आहिम लॉक पाम, सही बोला मैंने? एक्सप्रेशन के साथ बोलता हूँ, आको आहिम लॉक पाम। এয়া বলিউডৰ বহুত কেইজন জনপ্ৰিয় অভিনেতা অভিনেত্ৰীৰ লগতে ছিংগাপুৰৰ তেওঁলোকৰ প্ৰডিউচাৰ ডিৰেক্টৰ আমি সকলোৰে লগতে কথা পাতিলোঁ, আৰু তেওঁলোকে অসমখন খুব বেছি ভাল পাইছে, খুব মৰম কৰিছে, অসমৰ মানুহখিনিলৈ খুব বেছি মৰম আছে তেওঁলোকৰ ওচৰত, আৰু চিনেমাখনক লৈ খুব বেছি আশাবাদী তেওঁলোক, যে বিশ্বৰ বিভিন্ন ঠাইত এই কাহিনীটো উপস্থাপন কৰিব তেওঁলোকে। বিশ্বৰ বিভিন্ন ঠাইৰ মানুহে অসমৰ বিষয়ে যিসকলে জনাও নাছিলে এতিয়া গম পাব, আৰু এই কলা অধ্যায়টো এতিয়া সকলোৱে জানিব, অসমৰ ইতিহাসৰ এই তেজেত হোৱা অধ্যায়টো। আৰু আমিও খুব আশাবাদী আপোনালোকেও চিনেমাখন চাওক, আৰু কেনে পালে কি হ'ল গোটেইখিনি আপোনালোকে অনুধাৱন কৰক, আচলতে কি হৈছিলে তেতিয়া, কেনেধৰণৰ কষ্ট তেওঁলোকে ভুগিব লগা হৈছিলে, সেই পৰিয়াল কি পৰিয়াল ব্যক্তিসকলে, বা গোটেই অসমখনৰ কি পৰিস্থিতি আচলতে আছিলে তেতিয়া, অনুধাৱন কৰক। আৰু অসমৰ এই ইতিহাস আমি জনাটো খুব বেছি প্ৰয়োজন আচলতে। তো আজি এই নন্দন হোটেলৰ পৰাই বাৰ্তালাপ কৰি ভিডিঅ'টো আগবঢ়ালোঁ, আৰু সকলোৱে মৰম দিব বুলি আশা থাকিল। বিদায় মাগিছোঁ আজিলৈ, চাই থাকিব বাৰ্তালাপ, ধন্যবাদ।